आप जो ये देख रहे हैं सोल्डिंग मशीन, आप कभी मत लेना, ये बहुत बेकार होता है। इसमें बहुत ज़्यादा करंट उतरता है, इतना ज़्यादा हीट हो जाता है कि इसका जो अंदर कॉइल है जल जाता है। मैं इसका वायर भी कितना बार बदलवा चुका हूँ। मैं इसको लेकर बहुत पछता रहा हूँ। मैं आपको टेस्टर की मदद से अभी दिखा रहा हूँ इसमें जी कितना ज़्यादा करंट निकलता है। तो आप देख सकते हैं ये हिल रहा है थोड़ा, एक हाथ से वीडियो बना रहा हूँ, अभी आपको दिखाएंगे। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा करंट आ रहा है इसमें। बहुत बेकार होता है, इसको आप लोग कभी मत लेना।